वतन अज़ीज़ मुल्क पाकिस्तान में जो सैलाब की सूरत हाल है या जो इसकी तबाहकारियाँ हैं वो सब आपके इल्म में है। जहाँ तक मेरा ये पैगाम पहुँच रहा है, जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल अता किया है वो उस माल में से उन मजबूर बेकस मफलूकुल हाल लोगों की ज़रूर मदद कीजिए। आइए मैदान अमल के अंदर आइए, वो लोग आपकी मदद के मुंतज़िर हैं और हम जो आफियत में हैं इस पर हमें अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए।